भारत में सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा ट्रेनें चलती है। यह देश का सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में रेल में यात्रा करने वालों की संख्या भी सबसे ज्यादा है। उत्तर प्रदेश का हर जिला रेलवे नेटवर्क से जुड़ा हुआ है। लखनऊ का चारबाग रेलवे स्टेशन भारत के सबसे व्यस्त स्टेशन में से एक है। यह स्टेशन अपनी वास्तुकला और सुंदरता के लिए भी बहुत प्रसिद्ध है। यहाँ प्रतिदिन 300 से ज्यादा ट्रेनें गुजरती है।